हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम कप फाइटर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जैसे आपको पता है, इस यूट्यूब चैनल पे जितने भी ओके लाइफ केयर के प्रोडक्ट्स हैं उसको रिव्यू आता है। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दे। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है रिलेटेड है, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो कमेंट में अपना नंबर दे दे, या कोई क्वेश्चन है तो कमेंट कर दे। चलिए हम शुरू करते हैं, कप फाइटर के बारे में आज जानते हैं। कफ फाइटर एक शुगर फ्री सिरप है। जो कफ फाइटर है, जो खांसी के लिए बेसिकली आता है, वो शुगर फ्री है। जो कफ फाइटर है हमारा, वो शुगर फ्री है, जो प्राकृतिक जड़ी बूटियों से संतुलित मिश्रण से बना हुआ है। जितने भी प्राकृतिक जड़ी बूटी है उससे यह बना हुआ है। ये अल्कोहल फ्री और नॉन एसिटिक एनिदा फॉर्मुलेशन है। सभी प्रकार की खांसी, छाती में बलगम जैसे हो जाता है हमारे, राहत देने, सांस में बहुत सारे इश्यूज होते हैं, सांस में प्रॉब्लम होते हैं, तो ये क्या करते हैं, जितने भी हमारे छाती में बलगम होता है उसको ये पतला करके बाहर निकालने का काम करता है। अगर आप कफ फाइटर यूज करते हैं तो अगर आपको खांसी है या बलगम हो गया तो उसको ये पतला करके बाहर निकालेगा, जिससे काफ़ी ज़्यादा आपको रिलीफ मिलेगा। अगर फायदे की मैं बात करूँ तो ये सभी प्रकार के खांसियों में आप यूज कर सकते हैं, सारे प्रकार के खांसियों में आप दे सकते हैं। फेफड़े, बाइन, श्वास नली में बलगम साफ करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। कफ फाइटर जो बलगम साफ करने में बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही लाभदायक है। तो जिनको भी खांसी, आप रिकमेंड जरूर करें कफ फाइटर। और थोड़ी सी बात करूँ तो खांसी, अस्थमा, जैसे बहुत सारे लोगों को अस्थमा हो जाता है और बहुत सारी समस्या उनको निरंतर, बहुत सारे समस्या आते हैं। तो अगर आप कफ फाइटर देते तो इन सारे समस्या से वो निकल सकते हैं और उन सारी समस्या में उनको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगा। तो आप जब भी किसी खांसी, अस्थमा वगैरह को देखते हैं जिनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो आप कफ फाइटर जरूर सजेस्ट करें। यह सूखी खांसी में भी बहुत सारे लोगों को मतलब सूखी खांसी, गले में खराश वगैरह, ये बहुत सारी चीज़ें होता है, तो उनको भी आप कफ फाइटर रिकमेंड कर सकते हैं। और अगर आप कफ फाइटर रिकमेंड करते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगा। ये खांसी को कम करती है, रुकी हुई छाती में राहत। जैसे बहुत सारी छाती में बहुत सारे लोगों को, जैसे हम देखते हैं, जो उनको बलगम हो जाता है और उनको सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, उनको बहुत सारे लोग ऐसे खांसते हैं जिससे खून आता है। तो अगर आप कफ फाइटर देते हैं या कफ फाइटर रिकमेंड करते हैं तो उनको इन सारी चीज़ों में बहुत ही मदद मिलेगा और उनके लिए ये रामबाण है। और उनको 5 से 10 ml गुनगुने पानी के साथ, अभी यूज कैसे करना है कफ फाइटर, कोई भी बंदा है जो कफ फाइटर को यूज कर रहा है या अपनी फैमिली को दे रहा है, तो सबसे पहले या किसी को आप दे रहे हैं कफ फाइटर, किसी को रिकमेंड किए, तो आप उसको यूज कैसे करना है। 5 से 10 ml आपको गुनगुने पानी के साथ, यानी गर्म पानी करना है, और उसमें 5 से 10 ml डालना है। साथ में 2 बार खाना खाने के बाद, यानी जब आप 2 बार खाना खाते हैं, यानी सुबह में खा लिए या रात में खा लिए, जब भी आप खाना खाने के बाद गर्म पानी करना है, गुनगुना पानी करना, और उसमें 5 से 10 ml डालकर उनको यूज करने के लिए देना है। और बहुत ही जल्द रिजल्ट आता है। और इसमें थोड़ी सी कंटेंट की मैं थोड़ा ही बात करूँगा। पुदीना, तुलसी और नीम का स्रोत है इसमें कंटेंट, जो कि आपको नीम पता है, पुदीना पता है और तुलसी पता है। नॉर्मली हमको कुछ होता है तो हम तुलसी खा लेते हैं। तो आप अगर खांसी में रिकमेंड करना चाहते हैं तो खांसी का सबसे रामबाण इलाज है ओके लाइफ केयर का कफ फाइटर। इसको जरूर रिकमेंड करें। और आपका इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में ज़रूर छोड़ दें, मैं उसको क्वेश्चन का आंसर देना का प्रयास करूंगा। थैंक यू सो मच। और ये अपनी टीम को बताएं और सबको शेयर करें। थैंक यू सो मच।